ऊंचे ऊंचे बर्फ से ढके पहाड़ों के बीच बसा था एक रहस्यमयी कस्बा, हिमपुर। यह कोई साधारण जगह नहीं थी। यहां सब जानवर रहते थे, बर्फीले लोमड़ी, याक, पेंगुइन और भी कई। दिन में यहां की वादियां संगीत सी लगती थी, लेकिन जैसे ही सूरज पहाड़ों के पीछे छिपता, डरावना सन्नाटा छा जाता। इस डर की वजह था ड्रैकुला चमगादड़, एक खून पीने वाला दैत्य जो हिमपुर की बर्फीली सुरंगों में छिपा था। उसका बसेरा था एक वीरान बर्फ से जमी गुफा, जिसे सब लाल घाटी कहते थे, क्योंकि वहां जाने वाले लौटते नहीं थे। हर रात कोई न कोई जानवर गायब हो जाता, लेकिन एक जानवर ऐसा था जो डर के आगे नहीं झुकता था। वीर एक तेज, चालाक और निडर तेंदुआ, जिसकी मोटी फर ठंडी हवाओं को चुनौती देती थी। एक दिन वीर बर्फ पर घायल पेंगुइन बच्चे को देखता है। वह डर से कांप रहा था। ड्रैकुला मेरी मां को उठा ले गया। वीर की आंखों में गुस्से की ज्वाला जल उठी। अब बहुत हुआ, उसने कहा। अब ड्रैकुला की रातें खत्म। रात के अंधेरे में वीर बर्फ से ढकी घाटियों को पार करता हुआ लाल घाटी की ओर बढ़ा। हवा में डर की गंध थी और उसके पैरों के निशान धीरे धीरे बर्फ में खोते जा रहे थे। लाल घाटी की गुफा काली, ठंडी और चुप थी। वीर भीतर गया तो देखा एक पत्थर के तख्त पर ड्रैकुला बैठा है। उसकी आंखें चमक रही हैं और उसके पीछे कई जानवर बर्फ में कैद हैं। तू कौन है? ड्रैकुला बोला। उसकी आवाज में गूंज थी। मैं वीर तेंदुआ हूं। अब ये बर्फ तेरी कब्र बनेगी। ड्रैकुला फुफकारा और हवा में उड़ता हुआ वीर पर झपटा, लेकिन वीर बर्फ की ढलानों और चट्टानों का उस्ताद था। वो फिसलता, लुढ़कता, कूदता और अपने तीखे पंजों से हमला करता गया। ड्रैकुला बार बार गायब होता और छत से वार करता, लेकिन वीर ने उसकी कमजोरी पहचान ली। आग। वीर ने गुफा में पड़ी सूखी लकड़ियों को इकट्ठा किया और पेंगुइन के फटे स्कार्फ से मशाल बनाई। उसने आग जलाई और सीधे ड्रैकुला पर फेंकी। चीखों से गुफा हिल उठी। ड्रैकुला बर्फ पर गिरा और जैसे ही मशाल की गर्मी उसकी चमड़ी को छूती, वह राख में बदलता गया। अंत में वीर ने सभी बंदी जानवरों को आजाद किया और पेंगुइन बच्चे की मां को उसके पास लाया। हिमपुर में अगले दिन सूरज की किरणें नई चमक लेकर आईं। अब वो घाटी फिर से खुली थी, खेलों, हंसी और गर्म चाय की महक से भरपूर। और वीर, वह अब हिमपुर का संरक्षक बन चुका था। हिम की चट्टानों पर रहने वाला वो तेंदुआ जो अंधेरे से नहीं डरता।